गाय आए थे हम प्लॉट में और यहाँ पे चौलाई बो रखी है और हल्दी भी लगा रखी है और गागले लगा रखे हैं। गागले जिसको अरबी बोलते हैं, काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं। और इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। और वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। धन्यवाद।